8 वर्षों बाद मुंशियारी अस्पताल में शुरू हुई अल्ट्रासाउंड सेवा, सीमांत वासियों को मिली राहत। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र मुंशियारी में 8 वर्षों के बाद आज से अल्ट्रासाउंड सेवा शुरू कर दी गई है, जिससे सीमांत वासियों को काफी राहत मिली है। स्वास्थ्य केंद्र में आयोजित कार्यक्रम में अल्ट्रासाउंड सेवा का उद्घाटन जिला पंचायत सदस्य जगत मर्तोलिया के द्वारा किया गया। पिथौरागढ़ के द्वारा आज महादेव डायग्नोस्टिक सेंटर बेनीनाग पिथौरागढ़ के से अनुबंध के से आज यहाँ पे रेडियोलॉजिस्ट डॉक्टर शैलेंद्र कुमार और संचालक पवन शर्मा के द्वारा आज यहाँ मुंशियारी में रेडियोलॉजी विभाग का वो हो रहा है और अल्ट्रासाउंड किया जा रहा है। तो यहाँ के लोगों को इससे बहुत फ़ायदा मिलेगा। स्वास्थ्य विभाग द्वारा अनुबंध के आधार पर मुंशियारी में 8 साल के बाद अल्ट्रासाउंड की सुविधाएं यहाँ की गर्भवती महिलाओं को और अन्य जो मरीज हैं उनको दिया जा रहा है, जो महीने में एक बार यहाँ पे कैंप लगाकर अल्ट्रासाउंड की सुविधा मिल रही है। इससे पूरे इलाके के लोग काफ़ी खुश हैं। आज तक अल्ट्रासाउंड करने के लिए यहाँ के लोगों को जिला मुख्यालय पिथौरागढ़ जाना पड़ता था, काफ़ी परेशानी लोगों को होती थी। उस परेशानी से लोगों को आपका छुटकारा मिलेगा और इसके लिए हम स्वास्थ्य विभाग और जिला प्रशासन का और प्रदेश सरकार का आभार व्यक्त करते हैं। आपदाग्रस्त मल्ली बाजार के निर्माणाधीन क्षेत्र में प्रशासन ने लोगों से कार्य के दौरान सहयोग की अपील की। सरकार के द्वारा 20 करोड़ की लागत से एलधारा के आपदाग्रस्त क्षेत्र का सुरक्षा निर्माण कार्य किया जा रहा है, जिसके पहले चरण में आपदाग्रस्त मल्ली बाजार में निर्माण कार्य चल रहा है, जिसमें लोगों के द्वारा पैदल आवाजाही की जा रही है, जिससे कार्य में बाधा पहुंचने के साथ ही लोगों की सुरक्षा भी खतरे में पड़ रही है। प्रशासन के द्वारा उक्त क्षेत्र में तेजी से कार्य करने के लिए लोगों से सहयोग की अपील की गई है। साथ ही निर्माणाधीन क्षेत्र में पैदल आवाजाही नहीं करने की लोगों से विशेष अपील भी की जा रही है। सीमा जागरण मंच की पीडब्ल्यूडी गेस्ट हाउस में हुई बैठक, स्थानीय लोगों से सीमा की सुरक्षा के लिए जागरूक रहने की अपील की। सीमा जागरण मंच के अखिल भारतीय अधिकारी मुरलीधर आज सेवानिवृत्त कर्नल अजय कोठियाल के साथ सीमांत धारचूला पहुंचे। पीडब्ल्यूडी गेस्ट हाउस में स्थानीय लोगों के संग बैठक में सीमा की सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए सीमांत वासियों की भूमिका को लेकर चर्चा वार्ता की गई। उन्होंने सीमांत के लोगों से सीमा की सुरक्षा को लेकर जागरूक रहने की अपील करते हुए कहा कि सीमा पर निवास करने वाले नागरिकों की राष्ट्रीय सुरक्षा में भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस दौरान भूपेश उपाध्याय, उर्मिला दाबरा, हीरा गुंजाल, बीजेपी के मंडल अध्यक्ष हरीश सिंह धामी, कैलाश धामी सहित बड़ी संख्या में स्थानीय लोग मौजूद रहे। दारमा ब्यास घाटी के चीन सीमा से सटे गांवों में 3 दिन से बर्फबारी जारी, तापमान -2 से -6 डिग्री तक किया जा रहा दर्ज। स्थानीय लोगों के साथ ही सुरक्षा बलों की भी बड़ी मुश्किलें। पिछले 3 दिनों से दारमा ब्यास घाटी के चीन सीमा से सटे 21 माइग्रेशन वाले गांवों में जमकर बर्फबारी हो रही है, जिससे ठंड काफी बढ़ गई है। तापमान दिन में -2 से रात्रि में -6 डिग्री तक दर्ज किया जा रहा है, जिससे पेयजल स्रोतों में पानी जम जाने से भी स्थानीय लोगों के साथ ही सुरक्षा बलों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। विषम परिस्थितियों में आईटीबीपी और सेना के जवान सीमा की सुरक्षा में बड़ी मुस्तैदी से डटे हुए हैं। दातू गांव में हिमालय ब्लू शिप होम स्टे संचालक गुड्डू दत्ताल ने बताया कि क्षेत्र में 3 दिनों से लगातार बर्फबारी जारी है। कई स्थानों पर 1 फुट से 3 फुट तक बर्फबारी हुई है। दारमा घाटी में सड़क निर्माण का कार्य करने वाली सीपीडब्ल्यूडी के एई अनिल बगनियाल ने बताया कि आगामी माइग्रेशन को देखते हुए उन्होंने ग्राम बालिंग तक सड़क का निरीक्षण किया है। उन्होंने बताया कि फिलहाल दारमा घाटी में आवाजाही के लिए सड़क खुली है। पिछले 3 दिनों से बर्फबारी होने से सड़क में काफी बर्फ आ गई है, जिससे आवाजाही करना बड़ा जोखिम भरा हुआ है। उन्होंने लोगों से इस मार्ग में बेवजह यात्रा करने से बचने की अपील की है। उन्होंने बताया कि आगामी माइग्रेशन को देखते हुए दारमा घाटी के अति संवेदनशील खटखोला उर्थिंग में यातायात को सुचारू रखने के लिए जेसीबी मशीन तैनात कर दी गई है। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की जयंती की तैयारियों के लिए विकासखंड सभागार मुंशियारी में जोहार शिल्पी संगठन की हुई बैठक। जोहार शिल्पी संगठन के अध्यक्ष प्रताप राम की अध्यक्षता में मुंशियारी विकासखंड सभागार में महत्वपूर्ण बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें 14 अप्रैल को
संविधान निर्माता भारत रत्न बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जन्म जयंती को क्षेत्र में हर्षोल्लास से बनाने के लिए विभिन्न कार्यक्रमों को आयोजित करने की योजना को लेकर बैठक संपन्न हुई, जिसमें कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार की गई। 14 अप्रैल को संगठन के द्वारा मुख्यालय सहित विभिन्न स्थानों पर बाबा साहेब की जयंती को धूमधाम से मनाने की रणनीति बनाई गई है। इस दौरान बड़ी संख्या में संगठन के कार्यकर्ता मौजूद रहे। जवाहर सिंह नबियाल स्टेडियम में अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी धर्म बिष्ट दे रहे छात्राओं को आत्मरक्षा के लिए ताइक्वांडो का प्रशिक्षण। छात्राओं को आत्मरक्षा के लिए जवाहर सिंह नबियाल स्टेडियम धारचूला में अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी धर्म सिंह बिष्ट के द्वारा ताइक्वांडो का प्रशिक्षण दिया जा रहा है, जिसमें बड़ी संख्या में स्थानीय छात्राओं के द्वारा प्रतिभाग भी किया जा रहा है। प्रशिक्षण प्राप्त कर रही छात्राओं ने कहा कि आत्मरक्षा के साथ ही स्वयं को स्वस्थ रखने के लिए भी ताइक्वांडो का प्रशिक्षण लाभकारी होगा। अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी धर्म सिंह बिष्ट ने कहा कि ताइक्वांडो छात्राओं की आत्म सुरक्षा तो सुनिश्चित करता ही है, साथ में खेल में उनके भविष्य को सुनिश्चित करने का मौका भी प्रदान करता है। लीला बनी बीजेपी महिला मोर्चा की जिला मंत्री, संगठन का जताया आभार। बीजेपी महिला मोर्चा की जिला अध्यक्ष परमिला बोहरा के द्वारा कार्यकारिणी का विस्तार किया गया है, जिसमें सीमांत जोलजीबी मंडल क्षेत्र की सामाजिक कार्यकर्ता लीला बगन्याल को जिला मंत्री बनाया गया है। उन्होंने संगठन का आभार व्यक्त करते हुए संगठन को मजबूत करने की बात कही है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश संगठन, भारतीय जनता पार्टी के जिला संगठन का तहे दिल से धन्यवाद। आप लोगों ने मैं लीला बंग्याल को जिला महिला मोर्चा के मंत्री नियुक्ति कर जो विश्वास जताया, मैं उसमें खड़ी उतरने का पूरा प्रयास करूंगी और खड़ी भी उतरूंगी। मेरा प्रथम प्रयास रहेगा कि अपने क्षेत्र के बूथ स्तर पर जाकर लोगों से मिलना, महिलाओं को अपने संगठन से जोड़ना और उस क्षेत्र के लोगों से मिलकर भारतीय जनता पार्टी के विकास कार्यों के बारे में बताना। साथ ही केंद्र और राज्य सरकार की जितनी भी योजना है जनहित पर, उन कार्यों के बारे में लोगों को बताना, जोड़ना और जनता के जितने भी कार्य विकास के लिए होते हैं सरकार की योजना से जोड़ना। साथ ही संगठन को मजबूत करने के लिए प्रत्येक महिला को अपनी संगठन से जोड़ना और भारतीय जनता पार्टी के बारे में बताना। मेरा उद्देश्य ये भी रहेगा महिलाओं के विकास के लिए, महिला के अधिकार के लिए जो सरकार द्वारा योजनाएं चलाई जा रही है, उन योजनाओं के बारे में महिलाओं को बताना, उनको जागरूक करना और उन योजना के अधिकार के बारे में बताकर उनको जोड़ना भी मेरा लक्ष्य है। साथ ही संगठन के दिशा निर्देश में ही मैं कार्य करूंगी, चाहे प्रदेश संगठन हो, चाहे जिला संगठन हो, चाहे राष्ट्रीय संगठन हो, जैसा आदेश करेंगे हम उस तरह से हम कार्य करेंगे। साथ ही संगठन को मजबूत करने के लिए बूथ स्तर से लेकर जनता की जन तक पहुँचना और जनता के मन के साथ साथ उनके विकास के साथ साथ उनके साथ साथ चलकर भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करना मेरा पहला उद्देश्य रहेगा। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।